ग्रेट एमू वॉर, महान एमू युद्ध के बारे में जो ऑस्ट्रेलिया में 1932 में हुआ था। यह युद्ध ऑस्ट्रेलियाई सरकार और बड़े पक्षी एमू के बीच हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध के बाद ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारे सैनिक अपने कृषि भूमि पर लौटे और खेती करने लगे, लेकिन 1932 में पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में एक बड़ी संख्या में एमू पक्षियों ने फसलों पर हमला करना शुरू कर दिया। एमू पक्षी, जो लंबाई में 6 फीट तक और वजन में 50 किलो तक हो सकते हैं, बड़ी संख्या में फसलों को नष्ट कर रहे थे, जिससे किसानों को भारी नुकसान हो रहा था। एमू पक्षियों से निपटने के लिए ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने सैनिकों को भेजने का फैसला किया। नवंबर 1932 में मेजर GPW मेरेडिथ के नेतृत्व में एक सैन्य दल को 2 मशीन गनों और 10,000 गोलियों के साथ एमू पक्षियों को मारने के लिए भेजा गया। हालांकि यह अभियान विफल साबित हुआ।